नमस्कार दोस्तों, रेमेडी अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कान दर्द, आंख दर्द और खांसी में रामबाण की तरह काम करते हैं गेंदे के फूल। दोस्तों लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने रेमेडी अपडेट्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दबाना मत भूलना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों गेंदे की खूबसूरती और सुगंध सभी को आकर्षित करती है तथा इसके फूलों की मालाओं का अधिक मात्रा में प्रयोग आम जीवन में किया जाता है। इसका पौधा बरसात के मौसम में लगाया जाता है और इसकी खेती पूरे भारत में की जाती है। गेंदे के पौधे की ऊंचाई 80 से 120 सेंटीमीटर तक होती है। गेंदे के पत्ते से 2 से 5 सेंटीमीटर लंबे और कंगूरेदार होते हैं। इन पत्तों को मसलने पर अच्छी खुशबू आती है। इसके फूल पीले तथा नारंगी रंग के होते हैं जो अक्टूबर नवंबर के महीने में लगते हैं। ये आकार में अन्य फूलों के मुकाबले बड़े और घने होते हैं। गेंदे की अनेक जातियाँ होती हैं दोस्तों, जिनमें मखमली, जाफरे, हवशी, सरनाई और हजार अधिक प्रचलित हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं गेंदे के फूल। दोस्तों गेंदे की पत्ती का रस कान में डालने से कान का दर्द दूर हो जाता है। गेंदे के पत्तों का रस हल्का गर्म करके पीड़ित कान में 2-3 बूंद डालने से दर्द में आराम मिलता है। दोस्तों गेंदे के पत्तों को पीसकर टिकिया बना लें और फिर आंखों की पलकों को बंद करके इसे पलकों के ऊपर रखें। इससे आंखों का दर्द दूर हो जाएगा। दोस्तों 1 चम्मच गेंदे के बीज और इतनी मात्रा में मिश्री मिलाकर 1 कप दूध के साथ सुबह शाम प्रतिदिन सेवन करने से वीर्य की मात्रा में वृद्धि तथा शरीर की शक्ति बढ़ती है। दोस्तों अगर किसी औरत के स्तनों में अचानक सूजन आ जाए तो गेंदे की पत्ती के रस से स्तनों पर मालिश करें। इससे सूजन दूर हो जाती है। दोस्तों गेंदे के बीजों को बराबर मिश्री के साथ पीसकर 1 चम्मच की मात्रा में 1 कप पानी के साथ 2-3 बार सेवन करने से दमा और खांसी में लाभ मिलता है। दोस्तों रात के समय में 250 ग्राम गेंदे के पत्ते और केले की जड़ को 2 लीटर पानी में भिगो दें और सुबह इसका रस निकाल लें। इस रस को 15 से 20 ग्राम की मात्रा में सेवन करें। इससे बवासीर के रोग में आराम मिलेगा दोस्तों। तो दोस्तों देखा आपने गेंदे के फूल के लाभ के बारे में। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल रेमेडी अपडेट्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों, ताकि और भी हम ऐसे आसान से उपायों वाली वीडियो आपके लिए लाते रहें। तो दोस्तों अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।